नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं 3 दोषों के बारे में। 3 दोष मतलब क्या? जो हमारा शरीर है, जो चल रहा है, वो हम कैसे चला रहे हैं अपने शरीर को? क्या वो हम चला रहे हैं? ये तो बहुत बड़ा सा सवाल हो जाता हमारे लिए। नहीं, हमारा शरीर जो चल रहा है वो चल रहा है वात पित्त कफ से। ये जो वात पित्त कफ हैं, इनको हम अलग अलग नाम से भी जान सकते हैं। इनको हम गुण के रूप में जान सकते हैं। गुण का मतलब होता है क्वालिटी। जब हम इस संसार में आए हैं तो जो भी मनुष्य इस संसार में आया है वो 3 गुण लेकर के आया है। 3 गुण का मतलब ये हो जाता है कि उसमें रजस है, सत्व है और तम है, यानी कि सत्व, तमस और रजोगुण, 3 गुण उसके अंदर हैं। इन्हीं गुण की वजह से ही मनुष्य का जीवन चल रहा है। यानी जो भी कार्य हो रहे हैं वो इन्हीं 3 गुणों के द्वारा ही हो रहे हैं। यही जो 3 गुण हैं, इसको हम अगर बात करेंगे आयुर्वेद में तो हम ये गुण की बात नहीं करते, तब हम बात करते हैं वात, पित्त और कफ की। इनमें से किसी की भी मात्रा, अगर वात की मात्रा या पित्त की मात्रा या हमारे कफ की मात्रा अगर ज़्यादा हो जाती है शरीर में तो ये बीमारी के रूप में आ जाती है। जो वात है वो रजोगुण को बताता है, ओके। और जो पित्त है, हमारे शरीर में जो भी पित्त तैयार होती है वो सत्व गुण उसमें प्रधान होता है। और जो कफ है उसमें तमोगुण होता है। तो ये जो 3 गुण हैं, अगर इसको हम एक सिंपल तरीके से समझने की कोशिश करें तो रजोगुण का मतलब क्या होता है? रजोगुण का मतलब ये होता है कि जो भी हम कार्य कर रहे हैं, एक्शन लेना, जो भी हम एक्शन ले रहे हैं, जो भी हमारे द्वारा कार्य घट रहा है, यानी कि हाथ पैर चलाना, कहीं भागना, दौड़ना, उठना, बैठना, जो भी हम कार्य कर रहे हैं जिसमें हमारा शरीर भी लग रहा, शरीर का भी वर्क हो रहा, दिमाग का भी हो रहा, यानी चलना, चलने का काम, यानी कोई भी चीज़ चल रही है तो वो चल रही है, हमारे अंदर वात है इसके लिए चल रही है। वात का मतलब हमारे अंदर रजोगुण है, इसके लिए चल रही है। अगर रजोगुण नहीं रहेगा, यानी वात नहीं रहेगा हमारे शरीर में और उसकी मात्रा बराबर नहीं रहेगी तो सत्व भी काम नहीं करेगा और तमस जो है वो भी काम नहीं करेगा, यानी पित्त की जरूरत नहीं और कफ की जरूरत नहीं। लेकिन जब इन सब की मात्रा हमारे शरीर में बढ़ जाती है, जब हमारा शरीर किसी भी, यानी कि रजोगुण बोलो, तमोगुण बोलो या सत्व प्रधान हो, किसी भी एक गुण में बहुत ज़्यादा होने लग जाता है, बहुत ज़्यादा उसकी मात्रा बढ़ गई है, बैलेंस नहीं हो रही लाइफ, तो फिर वो किसी ना किसी बीमारी में कन्वर्ट हो जाती है। अगर वात की मात्रा हमारे शरीर में बराबर नहीं है, अगर सही तरीके से हमारे शरीर में बैलेंस नहीं है, तो ऐसा बताया जाता है आयुर्वेद में कि उसके द्वारा 80 प्रकार के रोग होते हैं, यानी 80 तरह की डिजीजेस हमारे शरीर में होती है। अगर हमारे शरीर में पित्त की मात्रा ऊपर नीचे हो रही, बराबर नहीं है, जितनी होनी चाहिए उतनी नहीं है, तो उसके द्वारा 40 प्रकार के रोग होते हैं। और जब हमारे शरीर में तमोगुण बढ़ जाता है, यानी कफ की मात्रा जो है वो बराबर नहीं होती है, तो हमारे शरीर में 20 तरह के रोग हो जाते हैं। तो अगर ये सब चीज़ें हमारे शरीर में बराबर नहीं हैं तो फिर हमारे शरीर में कोई ना कोई बीमारी आती रहेगी। बहुत बार ऐसा भी होता है कि हमें लगता है कि हम तो बहुत एक्सरसाइज कर रहे हैं, कोई बोलता है हम तो बहुत अच्छी तरह सोते भी हैं, कोई ये कहता है अरे जब देखो मैं तो अच्छी बातें सुन रहा, भगवान की बातें ही सुन रहा, सत्व को अपने अंदर जागृत कर रहा। तो लेकिन इनमें से कोई भी चीज़ अगर बहुत ज़्यादा हो रही है, बैलेंस नहीं है, तो वो किसी ना किसी बीमारी के रूप में हमारे शरीर में नजर आएगी और हम उसको भोगेंगे। तो बहुत ज़रूरी है कि हम इसे बैलेंस रखें
इसको बैलेंस रखने के लिए हम अपने खाने पर ध्यान देते हैं कि हम किस प्रकार अपने खाने की मात्रा बराबर रख सकते हैं। ऐसा क्या खा सकते हैं जिससे ये तीनों बराबर हो। तो जब नेक्स्ट वीडियो आएगा तो उसमें हम जानेंगे कि हम वात को किस प्रकार बैलेंस कर सकते हैं, क्या चीज़ें खाई जाए जिससे हमारे शरीर में वात बराबर हो, ऐसा क्या खाया जाए जो पित्त और कफ बराबर हो, ऐसा अपनी लाइफ को हम कैसे बैलेंस करें या तीनों बराबर हो। तो हम अपने स्वभाव के द्वारा, हम अपने विचारों के द्वारा इसको संतुलित कर सकते हैं। साथ ही साथ हमारे जीवन के लिए जो जरूरी है, यानी विचार बहुत ज़रूरी है, खाना बहुत ज़रूरी है, नींद बहुत ज़रूरी है, तो किस प्रकार हम किस चीज़ का इस्तेमाल करके इन तीनों को बैलेंस कर सकते हैं। अगर ये तीन गुण बैलेंस नहीं होंगे, ये वात पित्त कफ बैलेंस नहीं होगी, तो ये तीन दोष हो जाते हैं जो मनुष्य के जीवन में बीमारी और मृत्यु लेकर आते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में हम वापस जानेंगे कि किस प्रकार हम वात को कंट्रोल कर सकते हैं और उसको बैलेंस कर सकते हैं। धन्यवाद।